बहनों भाइयों, मेरी वीडियो में फिर से आपका स्वागत है। देखो, हमारी यहाँ सफ़ेद वाली गाय दसक रही थी, तो इसको हम तेल का ये तेल देसी तेल है, इसमें रुई ली और ऐसे भर कर दे दी। ले मीरा, मीरा ले, थोड़ा इसकी नाश्तों पर लगा दिया और ये थोड़ा, ये तो यही खाने को लग रही। ले ऐसा ही खिला दो। देखो कैसे खा लिया हमारी गाय ने। और 2-3 दिन तक की ऐसे ही करना आप। और आपकी गाय बिल्कुल नहीं दसक रही, जैसे खांसी सी होती है ना, दसकती है उससे। प्रेग्नेंट गाय हो उन्हें भी, जो प्रेग्नेंट हो जो वैसा हो, सबको खिला दो। 2-3 दिन तक, 2 टाइम 3 तक दे दो, ठीक रहेगी आपकी गाय। इससे कोई ये नुकसान? मेरा आजमाया नुस्खा, इससे कोई नुकसान नहीं होने का। हम बहुत पहले से करते आ रहे हैं ऐसे ही। हमारी दादी करे करती, फिर हमारी माँ करे करती, माँ देवर भी, और हम भी ऐसे ही देखते हैं। तो मैं आपको बता रही हूँ, मेरी वीडियो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें।